दोस्तों, बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि हमारी जॉइंट से आवाज आती है, क्या ये कोई बीमारी है? आंसर इज नो। इफ इट इज पेनलेस, इट्स नॉट ए डिजीज। ये जॉइंट में गैस बबल्स के कारण हो जाता है, या टेंडन या जॉइंट्स के मूवमेंट के कारण हो जाता है। कई बार बहुत देर इनएक्टिविटी के बाद जब हम जॉइंट को सीधा करते हैं तो भी जॉइंट से आवाज आती है। तो अगर ये पेनलेस है तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। मगर अगर ये पेनफुल है, या क्रैकलिंग साउंड आती है, या जॉइंट्स में सूजन आ जाती है, इट मीन्स ये अर्ली ऑनसेट आर्थराइटिस है और आपको अपने ऑर्थोपेडिक सर्जन से कंसल्ट करना चाहिए। सो पेनलेस नॉइस नॉट अ प्रॉब्लम, पेनफुल नॉइस, कंसल्ट योर सर्जन।